बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल अपना किचन। कैसे हैं आप सब? तो आज की हमारी रेसिपी है चिकन करी, चिकन ग्रेवी के साथ। तो रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब भी कर दें। और अगर हमारी वीडियो पसंद आ जाए तो बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आए। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। सबसे पहले हम कढ़ाई लेंगे और उसमें ऑयल डाल देंगे, और जैसे ऑयल गर्म होगा तो उसमें अदरक और लहसुन डाल देंगे। थोड़ा सा इसको ब्राउन करेंगे, गोल्डन करेंगे, और फिर इसके अंदर हम प्याज डाल देंगे। तो मीडियम आंच पे रखेंगे इसको, और तेज़ आंच पे इसको हम नहीं करेंगे, क्योंकि तेज़ आंच पे अगर प्याज को ब्राउन करते हैं हम तो उसका टेस्ट जो है वो अजीब सा हो जाता है। तो इसलिए हल्की फ्लेम पे हम, मीडियम फ्लेम पे हम इसको ब्राउन करेंगे, और ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, गोल्डन सा ब्राउन करेंगे। और अब जो है सब्ज़ मिर्चें भी मैंने इसके अंदर ऐड कर दी हैं ताकि ये भी थोड़ा सा फ्राई हो जाए। और अब इसके अंदर टमाटर डाल देंगे। टमाटर भी थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे जैसे ही थोड़ा सा फ्राई हो जाएंगे, तो ताकि मसाला भूनने में बाद में आसानी होए, तो हम इसको ठंडा कर लेंगे और ग्राइंडर में डाल के हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। और अब जो है इसको मैंने निकाल लिया था, प्याज जैसे ठंडा हुआ था तो उसको ग्राइंड कर लिया है। और अब ग्राइंड करने के बाद इसको हम फिर ऑयल में डाल देंगे और इसकी बुनाई करेंगे जग में, जो थोड़ा सा पानी डाल के। और इसको भी उसको निकाल लेंगे सारा, जग के अंदर जो लग जाता है मसाला वगैरह, तो उसको ज़ाया नहीं करना चाहिए, वो भी अंदर पानी डाल के डाल लेना चाहिए। तो अब इसको हम पकाएंगे थोड़ी देर के लिए, इसका पानी भी जो है वो ड्राई हो जाएगा और मसाले की जो बनाई भी हो जाएगी। तो 2-3 मिनट लगेंगे इसको यहाँ पे। तो बाकी जो है तब तक नेक्स्ट मसाला जो इसके अंदर ऐड करना है वो रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दही के अंदर हल्दी, मिर्च और सूखा धनिया और मसाला जो है वो नमक इसके अंदर ऐड कर लिया है दही के अंदर। अच्छी तरह से मिक्स करके रख लेंगे यहाँ पे इसको हम। तो दही में डाल के मिक्स करेंगे, इससे ग्रेवी जो है वो बहुत ही मज़ेदार बनती है, बहुत ही अच्छी बनती है। तो मैंने एक हाथ से मैं वीडियो बना रही हूँ और दूसरे हाथ से मैं इसको कर रही हूँ, इस वजह से ये जो है मैंने इसको मैं आपको जो स्पाइसेस डालते हुए नहीं दिखा सकी, क्योंकि मैंने एक हाथ से ये सारा करना था। तो बाकी जो है ना मैंने इसके अंदर डाल के रख लिए थे स्पाइसेस जो ही डलते हैं, सब्ज़ सुरख मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर और ज़ीरा पाउडर और नमक। तो ये इसके अंदर पानी डाल के भी मैंने इसको अंदर इसके सारा उसके प्याली से उतार लिया मसाला और सारे इसके अंदर ऐड कर दिया है। अब हम इसकी बुनाई करेंगे अच्छी तरह से। नमक, मिर्च मसाले की जो मिर्च डाली है इसके अंदर, तो इसको थोड़ा 2-3 मिनट तक के लिए पकाएंगे, और इससे जो ग्रेवी है बहुत अच्छी बन जाएगी और मसाला जो है बहुत अच्छा रेडी होता है। तो इस तरह से आप अगर वैसे भी उसको भून के बनाना चाहें तो बना सकते हैं। तो इस तरह से ग्रेवी ज़रा ज़्यादा मज़ेदार बनती है और इजी बन जाता है, सालन बहुत इजी बनता है। वैसे बहुत देर लगती है प्याज़ों को भूनते हुए और उसको खिलाते हुए करते हुए, तो ये ज़रा इस तरह ज़रा सालन जल्दी बन जाता है। तो इसलिए मैं आपके लिए ये रेसिपी लेके आई हूँ। और अब हम चिकन जो धो के रखा हुआ था इसके अंदर डाल देंगे और इसकी भी अच्छी तरह से बुनाई करेंगे। इसको बहुत अच्छी तरह से भून लेंगे, जितनी इसकी बुनाई होगी उतना ही टेस्टी और मज़ेदार इसका सालन बनेगा। तो इसको हम 5 से 7 मिनट तक इसके चिकन की जो है वो इसके अंदर डाल के इसकी बुनाई करेंगे। तो आप मेरी बहनें जो भी मेरी वीडियो देखती हैं वो लाज़मी लाइक किया करें और कमेंट किया करें। तो आप लोगों के कमेंट पढ़कर बहुत खुशी होती है जो बहनें कमेंट करती हैं। तो बाकी बहनें जो हैं वो भी अगर देखती हैं तो ज़रूर किया करें और शेयर भी कर दिया करें। मेरी वीडियो को लाज़मी आगे से आगे शेयर करें ताकि जल्दी से सब्सक्राइबर ये मेरे पूरे हों। तो बहुत ज़्यादा मेहनत करती हूँ, बाद में मेहनत ये इसको बनाने का जो काम है वो तो लगी है, इसके बाद जो फिर मुझे एडिट करके और सारा काम करके वीडियो जो डालनी पड़ती है तो उसके लिए भी बहुत ज़्यादा मेहनत होती है और बहुत टाइम लगता है। तो रिक्वेस्ट है आप लोगों से, आप लोगों के लिए बहुत सी दुआएं निकलेंगी। तो इसी तरह से ये एक दूसरे का आसरा सहारा बनते हैं, एक दूसरे का सबब बनते हैं। तो आप मेरी वीडियो को लाजमी लाइक किया करें और शेयर भी करें और सब्सक्राइब भी करवाएं आगे से आगे। तो ये देखें गोश्त की जो है वो बहुत अच्छी तरह से बनाई हो चुकी है, बहुत अच्छी तरह से इसको हमने भूनना था। और अभी मज़ीद भूनेंगे इसको, क्योंकि पानी जब तक गल तो चुका है, या जब तक पानी इसका ड्राई नहीं हो जाता तब तक हम इसकी बुनाई करेंगे। और जैसे ही ये ऑयल जो है, ये पानी ड्राई हो जाएगा और ऑयल छोड़ देगा तो तब हम इसके अंदर मज़ीद ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। उससे पहले मैं इसके अंदर मज़ीद स्पाइसेस जो है वो ऐड करूँगी। और ज़ीरा साबुत है मैंने रखा है, और काली मिर्च और लौंग वगैरह, और साथ थोड़ा सा मैंने दूसरा मसाला भी रखा है, कोरमा मसाला जो है वो भी मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ, ताकि जिसका टेस्ट जो है वो ज़्यादा अच्छा आए। और मसाला जो है इसके अंदर बुनाई हो जाएगी तो बहुत अच्छा टेस्ट उसका फ्लेवर आएगा।
तो अभी इसको मज़ीद भूनना है हमने 4 से 5 मिनट तक। तो मैंने जो फ्लेम है वो बहुत लो की हुई है। मैं तेज़ आँच पे सालन बनाती नहीं हूँ, ना मुझे टेस्ट अच्छा लगता है और ना मुझे आदत भी नहीं है। तो आराम-आराम से हल्की आँच पे भूनते हुए मसाला जो बनता है, जो सालन बनता है उसका बहुत मज़ा आता है। तो बहुत से लोग तो कुकर में जल्दी-जल्दी बना के तो वो कर लेती हैं, बहुत सारी बहनें ऐसे कि टाइम की बचत के लिए और वैसे भी तो लेकिन ये कि वो सालन का टेस्ट नहीं होता। तो अब ये देखें सालन की बहुत अच्छी तरह से बनाई हो चुकी है, ऑयल जो छोड़ दिया था, तो अब हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे और इतना पानी ऐड करेंगे कि जिसमें हमारी इसकी पकाई भी हो जाए और मसाला जो है वो अच्छी तरह से मिक्स होके पक जाए और थोड़ी-सी ग्रेवी भी रह जाए, करी सी रह जाए, थोड़ा-सा कुरमा टाइप का। तो उस तरह का सालन जो मैं बना रही हूँ, तो वो अच्छा लगता है खाने में। तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि खाना खाते हुए बिल्कुल जो खुश्क ड्राई सालन होता है, वो खाया नहीं जाता। तो इस तरह का सालन जो होता है, वो ज़्यादा मज़ेदार और टेस्टी लगता है खाने में। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें, बनाएँ और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दें कि आपको रेसिपी कैसी लगी। अब हम इसको थोड़ी देर के लिए बंद कर देंगे और यहाँ पे मैंने इसको डिश आउट कर लिया है और मैंने इसके अंदर मेरे पास सब्ज़ धनिया नहीं था आज, तो मैंने इसके अंदर मेथी डाली है, सूखी मेथी जो है वो थोड़ा-सा उसको हाथ से मल के डाला है और ज़ीरा भी मल के डाला था।